Hello everyone, welcome to LearningSTAN, learn to know and know to learn. Friends, आज हम measurement and measuring instruments के previous year exams में पूछे गए questions को discuss करेंगे. इससे पहले इस subject के अंदर हम 3 lectures cover कर चुके हैं, जिसमें 65 questions हम discuss कर चुके हैं और आज हम आगे के questions को continue करेंगे. तो चलिए start करते हैं आज का lecture. This is question number 66. Potential transformers are used, option A, to measure high AC voltage, option B, to measure high DC voltage, option C, both option A and option B, and option D, as protective device in high voltage circuits. Question mein pucha gaya hai ki potential transformers ko kis purpose ke liye use kiya jata hai. To jo hamare potential transformers या करंट ट्रांसफार्मर्स होते हैं, दीज आर इंस्ट्रूमेंट ट्रांसफार्मर्स जो कि हाई वोल्टेजेस और हाई करंट्स को मेजर करने के लिए यूज किए जाते हैं. जैसा कि आप जानते हैं कि पावर सिस्टम नेटवर्क्स में बहुत ज्यादा हाई वोल्टेजेस और हाई करंट्स फ्लो करते हैं, जिन्हें किसी भी नॉर्मल मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट से मेजर करना पॉसिबल नहीं होता है. तो इस वजह से हम इन हाई वोल्टेजेस और हाई करंट्स को स्टेप डाउन करते हैं by using these instrument transformers, that is potential transformer and current transformer, और उसके बाद हम उन step down quantities को normal measuring instruments से measure करते हैं, right? तो यहाँ पर potential transformer जो हैं, उन्हें हम use करते हैं to measure high AC voltages. Option A here is the correct answer. Potential transformers को high AC voltages को measure करने के लिए use किया जाता है. And why AC? क्योंकि transformer can work only on AC supply. Transformer सिर्फ AC supply पे ही work करता है, DC पर नहीं करता. Option A यहाँ पर correct answer है. Next देखिए, question number 67. Laboratory wattmeters are, laboratory में use होने वाले wattmeters कौन से type के होते हैं? Option A है इंडक्शन टाइप, ऑप्शन बी मूविंग आयरन टाइप, ऑप्शन सी इलेक्ट्रोस्टैटिक टाइप एंड ऑप्शन डी इज इलेक्ट्रोडायनामोमीटर टाइप. तो यहाँ पर ऑप्शन डी इज द करेक्ट आंसर. जो लेबोरेटरी में वॉटमीटर्स यूज किए जाते हैं, दे आर इलेक्ट्रोडायनामोमीटर टाइप. और इलेक्ट्रोडायनामोमीटर टाइप वॉटमीटर्स मेजर करते हैं एक्टिव एवरेज पावर को. एक्टिव एवरेज पावर इज इक्वल टू वी आई कॉस फाई, जहाँ पर V एंड I RMS वोल्टेज और RMS करंट होते हैं. ऑलराइट, मूविंग ऑन टू क्वेश्चन नंबर 68. गार्ड इलेक्ट्रोड्स आर यूज्ड इन कैपेसिटेंस मेजरमेंट टू मिनिमाइज विच ऑफ द फॉलोइंग. कैपेसिटेंस मेजरमेंट में गार्ड इलेक्ट्रोड्स को यूज करने का क्या रीजन है? गार्ड इलेक्ट्रोड्स को यूज किया जाता है टू मिनिमाइज द डाई इलेक्ट्रिक लॉस. सो ऑप्शन सी यहाँ पर करेक्ट आंसर है. नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर 69. In dynamometer type wattmeter, compensating coil, option A, has equal number of turns of voltage coil and is connected in series with the current coil. Option B, has equal number of turns of current coil and is connected in series with voltage coil. Option C, has equal number of turns of current coil and is connected in series with the current coil. And option D, the compensating coil has equal number of turns of voltage coil and is connected in series with the voltage coil. इस question में wattmeter में compensating coil जो connect की जाती है, उसके connection और उसका design के बारे में पूछा गया है. तो first of all आप देखिए कि wattmeter में compensating coil को क्यों connect करना पड़ता है. इस तरह के connection में जब potential coil load side पे connected है, तब wattmeter की reading में error आता है due to the potential coil current flowing in the current coil. यानि कि यहाँ पर current coil में से I1 plus I2 current flow कर रहा है. I1 जो है वो current coil का current है, which is flowing through the load, और I2 potential coil का current है. इन दोनों currents के current coil में से flow करने की वजह से यहाँ एक additional flux develop होता है, जिसकी वजह से potential coil के across additional voltage और additional current develop होता है, this delta I2, और इस additional current की वजह से additional power loss होता है potential coil में, which is delta I2 square into RS.
और इसकी वजह से वॉट मीटर हमें रॉन्ग रीडिंग देता है, जिसे कंपनसेट करने के लिए हम यूज करते हैं कंपनसेटिंग कॉइल को। और ये जो कंपनसेटिंग कॉइल है, इसे हम कनेक्ट करते हैं सीरीज में विद द पोटेंशियल कॉइल। यहाँ पर डॉटेड रेड कलर में जो कनेक्टेड है, दिस इज कंपनसेटिंग कॉइल, और इसे कनेक्ट करते हैं इन सीरीज विद द पोटेंशियल कॉइल, और इसे बिल्कुल आइडेंटिकल बनाया जाता है एज दैट ऑफ करंट कॉइल, और उसके साथ कोइंसाइड करवा के इसे प्लेस किया जाता है। एंड देन करंट I2 इसमें से फ्लो करवाया जाता है इन द ऑपोजिट डायरेक्शन ऑफ करंट I1 प्लस I2। तो यहाँ से आप देख सकते हो कि करंट कॉइल में से करंट I1 प्लस I2 फ्लो कर रहा है और कंपनसेटिंग कॉइल में से करंट I2 फ्लो कर रहा है इन ऑपोजिट डायरेक्शन, जिसकी वजह से करंट कॉइल में से जो I2 करंट फ्लो कर रहा है और ये जो कंपनसेटिंग कॉइल में करंट I2 फ्लो कर रहा है, इन दोनों की डायरेक्शन ऑपोजिट होती है और ये दोनों एक दूसरे के इफेक्ट को खत्म कर देते हैं, जिसकी वजह से कोई एडिशनल फ्लक्स डेवलप नहीं होगा और कोई एडिशनल पावर लॉस भी नहीं होगा। कंपनसेटिंग कॉइल की हेल्प से हम इस एरर को रिड्यूस कर सकेंगे। तो क्वेश्चन में आपसे ये पूछा है कि इस कंपनसेटिंग कॉइल का डिजाइन कैसा होता है और इसे किस तरह से हम कनेक्ट करते हैं। तो डिजाइन इसका बिल्कुल आइडेंटिकल है करंट कॉइल के जैसा, यानी कि जितने नंबर ऑफ टर्न्स करंट कॉइल में होंगे उतने ही नंबर ऑफ टर्न्स होंगे कंपनसेटिंग कॉइल में, और इसका कनेक्शन है इन सीरीज विद द पोटेंशियल कॉइल, या फिर आप इसे वोल्टेज कॉइल भी कह सकते हैं, यानी कि ऑप्शन बी करेक्ट आंसर होगा, जिसमें गिवन है कि कंपनसेटिंग कॉइल हैज इक्वल नंबर ऑफ टर्न्स ऑफ करंट कॉइल एंड इट इज कनेक्टेड इन सीरीज विद द वोल्टेज कॉइल और द पोटेंशियल कॉइल। सो ऑप्शन बी हियर इज द करेक्ट आंसर। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 70। अ वॉटमीटर इज बीइंग टेस्टेड अंडर फैंटम लोडिंग कंडीशन। इफ द वॉटमीटर रीडिंग इज 60 वॉट, द एक्चुअल पावर कंज्यूम्ड फ्रॉम द सप्लाई इज विच ऑफ द फॉलोइंग। ऑप्शंस हैं मच हायर देन 60 वॉट, इज इक्वल टू 60 वॉट, इज मच लेस देन 60 वॉट और इज इक्वल टू 30 वॉट। अगर हम वॉटमीटर को फैंटम लोडिंग मेथड से टेस्ट कर रहे हैं और उस वॉटमीटर की रीडिंग है 60 वॉट, तो वो वॉटमीटर सप्लाई से एक्चुअली कितना पावर कंज्यूम करेगा। वॉटमीटर्स और एनर्जी मीटर की टेस्टिंग के लिए वी यूज फैंटम लोडिंग टेस्टिंग, और इसे हम फिक्टिशियस लोडिंग टेस्टिंग भी कहते हैं। इस मेथड को यूज करके हम कॉस्ट ऑफ टेस्टिंग और पावर कंजम्पशन को रिड्यूस करते हैं, यानी कि यहाँ पर ऑप्शन सी विल बी द करेक्ट आंसर, पावर कंज्यूम फ्रॉम द सप्लाई विल बी मच लेस देन 60 वॉट। नेक्स्ट इज क्वेश्चन नंबर 71। इन एन इंडक्शन टाइप एनर्जी मीटर एवरीथिंग एल्स रिमेनिंग सेम, इफ द रेडियल डिस्टेंस ऑफ द ब्रेक मैग्नेट पोल्स फ्रॉम द स्पिंडल इज डिक्रीज्ड बाय 10%, द रोटेशनल स्पीड ऑफ द डिस्क विल बी अप्रोक्सीमेटली इक्वल टू विच ऑफ द फॉलोइंग। इंडक्शन टाइप एनर्जी मीटर में ब्रेकिंग मैकेनिज्म के रिगार्डिंग बात की जा रही है। कहता है कि अगर ब्रेक मैग्नेट्स और स्पिंडल के बीच में जो डिस्टेंस है उसको 10% से घटाया जाए तो मीटर के स्पीड पर क्या इफेक्ट पड़ेगा, वो कितना परसेंट इंक्रीज या डिक्रीज होगा, ये हमें यहाँ फाइंड आउट करना है। एनर्जी मीटर में ब्रेकिंग टॉर्क प्रोवाइड करने के लिए वी यूज अ परमानेंट मैग्नेट, और ये है मैग्नेट का नॉर्थ पोल एंड दिस इज साउथ पोल। दिस इज द रोटेटिंग डिस्क ऑफ एनर्जी मीटर, एंड सपोज ये रोटेटिंग डिस्क स्पीड एन से रोटेट कर रही है एंड दिस इज द स्पिंडल, और इस स्पिंडल से ब्रेक मैग्नेट पोल्स का जो डिस्टेंस है इट इज स्मॉल डी। तो यहाँ पर जो स्पीड ऑफ रोटेशन है इट इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू द डिस्टेंस बिटवीन दीज मैग्नेट पोल्स एंड द स्पिंडल, और क्वेश्चन में कहा गया है कि ये डिस्टेंस डिक्रीज हो गया है बाय 10%, न्यू डिस्टेंस डी डैश इट इज डी माइनस 10% ऑफ डी, यानी कि 0.1 डी, दिस इज 0.9 डी। तो क्योंकि स्पीड डिस्टेंस से इनवर्सली प्रोपोर्शनल है तो जो न्यू स्पीड हमें मिलेगी दैट विल बी n into d upon 0.9 d, that means 10 by 9 into n equal to 1.11 times of the previous speed. तो यहाँ से you can see कि speed is increased by 11%.
तो ऑप्शन डी इंक्रीज बाय 11% इज द करेक्ट आंसर. नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर 72. द बर्डन ऑफ करंट ट्रांसफार्मर्स इज एक्सप्रेस्ड इन ऑप्शन ए वॉट, ऑप्शन बी वोल्ट एम्पेयर, ऑप्शन सी रेटेड सेकेंडरी करंट एंड ऑप्शन डी वोल्टेज रेटिंग ऑफ सेकेंडरी. करंट ट्रांसफार्मर के बर्डन को वोल्ट एम्पेयर्स में एक्सप्रेस किया जाता है. ऑप्शन बी हियर इज द करेक्ट आंसर. सपोज ये एक करंट ट्रांसफार्मर है, ये प्राइमरी वाइंडिंग है एंड ये सेकेंडरी वाइंडिंग है सीटी का, और सीटी के अक्रॉस एक रिले कनेक्टेड है जिसका इम्पीडेंस है 2 ओम और इस सेकेंडरी वाइंडिंग का इंटरनल रेजिस्टेंस है 2 ओम. तो इस सेकेंडरी वाइंडिंग में टोटल जितना भी इम्पीडेंस कनेक्टेड है उसके अक्रॉस जितना पावर लॉस होगा, जितना पावर कंज्यूम होगा, दैट विल बी द बर्डन ऑफ करंट ट्रांसफार्मर. तो यहाँ पर देखिए सेकेंडरी में से फ्लो करने वाला करंट है 5 एम्पेयर, इस रेजिस्टेंस के अक्रॉस 10 वोल्ट ड्रॉप होगा, रिले भी 2 ओम का है तो यहाँ पर भी 10 वोल्ट का ड्रॉप होगा, यानी कि टोटल वोल्टेज ड्रॉप होगा 20 वोल्ट एंड द करंट इज 5 एम्पेयर. दैट मीन्स वी इंटू आई इज 100 वोल्ट एम्पेयर. ये है बर्डन ऑफ दिस सीटी और इसको आप इस तरह से भी निकाल सकते हैं, आई स्क्वायर इंटू इम्पीडेंस ऑफ सेकेंडरी वाइंडिंग. दिस इज करंट आई एस, 5 स्क्वायर इंटू टोटल इम्पीडेंस है ये 2 ओम प्लस रिले का 2 ओम यानी कि 4 ओम, 5 स्क्वायर इंटू 4 दिस इज 100 वोल्ट एम्पेयर. दोनों तरीके से आप सीटी का बर्डन फाइंड आउट कर सकते हैं और इसे एक्सप्रेस करते हैं वोल्ट एम्पेयर्स में. तो यहाँ पर ऑप्शन बी इज द करेक्ट आंसर. नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर 73. इन फैंटम लोडिंग अरेंजमेंट एनर्जी कंजम्पशन इन द कैलिब्रेशन टेस्ट ऑफ वॉटमीटर इज रिड्यूस्ड बिकॉज ऑफ विच ऑफ द फॉलोइंग. पीछे अभी हमने डिस्कस किया फैंटम लोडिंग के बारे में कि अगर हम फैंटम लोडिंग मेथड को यूज करते हैं वॉटमीटर या एनर्जी मीटर के टेस्टिंग के लिए तो कैलिब्रेशन के टाइम पे जो एनर्जी कंजम्पशन है वो रिड्यूस हो जाता है और साथ ही कॉस्ट ऑफ टेस्टिंग भी रिड्यूस हो जाता है. तो क्वेश्चन में यहाँ पूछा गया है कि किस वजह से जो एनर्जी कंजम्पशन है वो यहाँ पर रिड्यूस होता है. तो यहाँ देखिए आप नॉर्मल टेस्टिंग में हम पोटेंशियल कॉइल के अक्रॉस रेटेड वोल्टेज अप्लाई करते हैं और लोड को कनेक्ट करते हैं करंट कॉइल के साथ, लेकिन फैंटम लोडिंग में हम क्या करते हैं कि पोटेंशियल कॉइल के अक्रॉस तो हम रेटेड वोल्टेज अप्लाई करेंगे मगर करंट कॉइल के अक्रॉस हम लोड को कनेक्ट ना करके इसके अक्रॉस हम एक स्मॉल वोल्टेज सोर्स और साथ ही एक वेरिएबल रेजिस्टर को हम कनेक्ट कर देंगे. तो यहाँ पर आप देखो नॉर्मल टेस्टिंग में अगर करंट कॉइल के थ्रू 5 एम्पेयर करंट फ्लो कर रहा है तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे पावर कंजम्पशन इन करंट कॉइल, सपोज ये रेटेड वोल्टेज है 220 वोल्ट और इसमें से करंट फ्लो कर रहा है 5 एम्पेयर्स यानी कि 220 इंटू 5 1100 वॉट. यहाँ पर करंट कॉइल के अक्रॉस आपके पास 1100 वॉट पावर कंजम्पशन हो रहा है अगर हम नॉर्मल टेस्टिंग में देखें जहां पर लोड कनेक्ट किया हुआ है करंट कॉइल के साथ. ठीक, अगर हम बात करें फैंटम लोडिंग की तो फैंटम लोडिंग में हमने इस लोड को तो रिमूव कर दिया और उसकी जगह हमने एक स्मॉल वोल्टेज सोर्स 6 वोल्ट और एक वेरिएबल रेजिस्टेंस को कनेक्ट कर दिया. अब सपोज यहां पर भी करंट कॉइल में 5 एम्पेयर करंट फ्लो कर रहा है तो यहाँ करंट कॉइल के अक्रॉस कितना पावर लॉस होगा, ये बहुत ही कम पावर लॉस होगा, 6 इंटू 5 ओनली 30 वॉट्स. तो अगर आप इन दोनों को कंपेयर करें तो नॉर्मल टेस्टिंग में जो पावर कंजम्पशन है अक्रॉस द करंट कॉइल वो है 1100 वॉट और फैंटम लोडिंग में वो पावर कंजम्पशन रिड्यूस हो चुका है टू अ वेरी लो वैल्यू विच इज 30 वॉट. और अगर पावर कंजम्पशन रिड्यूस हो जाता है तो एनर्जी कंजम्पशन भी रिड्यूस होगा और एनर्जी कंजम्पशन रिड्यूस होगा तो कॉस्ट ऑफ टेस्टिंग भी रिड्यूस हो जाएगा. ऑलराइट, तो यहाँ पर ऑप्शन डी में आप देखिए एनर्जी कंजम्पशन रिड्यूस हुआ है, इट इज रिड्यूस बिकॉज ऑफ द एब्सेंस ऑफ लोड इन द टेस्ट सेट. सो ऑप्शन डी हियर इज द करेक्ट आंसर. नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर 74. द कंडीशन एट विच फॉलोइंग पोटेंशियल डिवाइडर इज इंडिपेंडेंट ऑफ फ्रीक्वेंसी मे बी विच ऑफ द फॉलोइंग. यहाँ पर एक पोटेंशियल डिवाइडर का सर्किट गिवन है और पूछा गया है
कि किस कंडीशन में इस सर्किट पे फ्रीक्वेंसी का कोई इफेक्ट नहीं होगा। तो इस तरह के सर्किट के लिए कंडीशन है कि दोनों आरसी नेटवर्क के टाइम कांस्टेंट्स अगर इक्वल हो जाएं, तो उस केस में ये सर्किट फ्रीक्वेंसी से इंडिपेंडेंट हो जाएगा। R1C1 अगर R2C2 के इक्वल हो जाए तो फिर हम कह सकते हैं कि दिस सर्किट इज इंडिपेंडेंट ऑफ फ्रीक्वेंसी। दिस मीन्स R1 बाय R2 इज इक्वल टू C2 बाय C1 और ये कंडीशन गिवन है ऑप्शन नंबर 2 में और रिमेनिंग कोई भी ऑप्शन करेक्ट नहीं है, तो ऑप्शन डी को आप मार्क करेंगे यहाँ पर। ऑप्शन डी इज द करेक्ट आंसर। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर 75। एन एटेन्यूएटर प्रोब एज शोन इज कनेक्टेड टू एन एम्पलीफायर ऑफ इनपुट कैपेसिटेंस 0.1 माइक्रोफेरेड। वैल्यू ऑफ सी दैट मस्ट बी कनेक्टेड अक्रॉस 100K टू मेक द ओवरऑल गेन इंडिपेंडेंट ऑफ फ्रीक्वेंसी इज विच ऑफ द फॉलोइंग। सिमिलर तरह का क्वेश्चन है जैसे हमने पिछला 74th क्वेश्चन किया, सेम टाइप का ये भी क्वेश्चन है। क्वेश्चन में कहा गया है कि एक एटेन्यूएटर प्रोब है जिसे एम्पलीफायर से कनेक्ट किया गया है और उस एम्पलीफायर का जो इनपुट कैपेसिटेंस है इट इज गिवन 0.1 माइक्रोफेरेड। तो यानी कि 10 किलो ओम रेजिस्टर के अक्रॉस 0.1 माइक्रोफेरेड का कैपेसिटर कनेक्टेड है। आप इसे इस तरह से ड्रॉ कर सकते हैं। और पूछा गया है कि इस सर्किट को फ्रीक्वेंसी से इंडिपेंडेंट बनाने के लिए इस 100 किलो ओम रेजिस्टर के अक्रॉस आपको कितना कैपेसिटेंस, किस वैल्यू का कैपेसिटर यहाँ पर कनेक्ट करना पड़ेगा। सपोज दिस इज सी, तो जैसा कि हमने पिछले क्वेश्चन में ही डिस्कस किया कि इस तरह के सर्किट को फ्रीक्वेंसी से इंडिपेंडेंट बनाने के लिए इन दोनों आरसी सर्किट्स के टाइम कांस्टेंट्स को अगर हम इक्वल कर दें तो हमारा सर्किट फ्रीक्वेंसी से इंडिपेंडेंट हो जाएगा। 100K इनटू दिस कैपेसिटेंस सी, इसको अगर हम यहाँ के टाइम कांस्टेंट के साथ इक्वेट करेंगे यानी कि 10K इनटू 0.1 माइक्रोफेरेड, तो हमें यहाँ से सी की वैल्यू मिलेगी 0.01 माइक्रोफेरेड। ऑप्शन ए में देखिए 0.01 माइक्रोफेरेड गिवन है, ऑप्शन ए यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्वेश्चन नंबर 76। द एसी ब्रिज यूज्ड फॉर द मेजरमेंट ऑफ डाइइलेक्ट्रिक लॉस ऑफ कैपेसिटर इज विच ऑफ द फॉलोइंग। इनमें से कौन से एसी ब्रिज को आप कैपेसिटर के डाइइलेक्ट्रिक लॉस को मेजर करने के लिए यूज कर सकते हैं। ऑप्शंस देखिए, ऑप्शन ए सेज एंडरसन ब्रिज, दिस इज रॉन्ग। एंडरसन ब्रिज को हम इंडक्टेंस मेजरमेंट के लिए यूज करते हैं। ऑप्शन सी में गिवन है वीन ब्रिज, वीन ब्रिज को हम यूज करते हैं फ्रीक्वेंसी मेजरमेंट के लिए। ऑप्शन डी में गिवन है हेज ब्रिज, हेज ब्रिज को भी हम इंडक्टेंस मेजरमेंट के लिए यूज करते हैं हाई इंडक्टेंस के लिए। सो ऑप्शन बी स्केरिंग ब्रिज इज द करेक्ट आंसर। स्केरिंग ब्रिज अननोन कैपेसिटेंस, डिसिपेशन फैक्टर और डाइइलेक्ट्रिक लॉस को मेजर करने के लिए यूज करते हैं। नेक्स्ट इज क्वेश्चन नंबर 77। विच ऑफ द फॉलोइंग ब्रिजेस इज जनरली यूज्ड फॉर मेजरमेंट ऑफ फ्रीक्वेंसी एंड ऑल्सो कैपेसिटेंस। इनमें से कौन से ब्रिजेस को हम फ्रीक्वेंसी और कैपेसिटेंस दोनों के मेजरमेंट के लिए यूज कर सकते हैं। ऑप्शन ए है वीन ब्रिज, दिस इज द करेक्ट आंसर। वीन ब्रिज को हम फ्रीक्वेंसी मेजरमेंट के लिए तो यूज करते ही हैं और साथ ही हम इस ब्रिज से अननोन कैपेसिटेंस को भी मेजर कर सकते हैं। ये है वीन ब्रिज का सर्किट डायग्राम। तो यहाँ पर बैलेंस ब्रिज कंडीशन को यूज करके हम कैपेसिटेंस और फ्रीक्वेंसी को मेजर कर सकते हैं। तो ऑप्शन ए यहाँ पर करेक्ट आंसर है। ऑप्शन बी में गिवन है हेज ब्रिज, इस ब्रिज को हम हाई इंडक्टेंस मेजरमेंट के लिए यूज करते हैं। ओवेंस ब्रिज, ओवेंस ब्रिज इंक्रीमेंटल इंडक्टेंस मेजर करने के लिए यूज करते हैं। और स्केरिंग ब्रिज अभी हमने डिस्कस किया, इस ब्रिज को हम यूज करते हैं कैपेसिटेंस मेजर करने के लिए, डिसिपेशन फैक्टर मेजर करने के लिए और डाइलेक्ट्रिक लॉस मेजर करने के लिए। नेक्स्ट चलिए क्वेश्चन नंबर 78 पे। टू होल्स आर ड्रिल्ड इन द डिस्क ऑफ डायमीटर ऑफ एनर्जी मीटर टू ऑप्शन ए इंक्रीज वेंटिलेशन, ऑप्शन बी रिड्यूस वेट ऑफ डिस्क, ऑप्शन सी एलिमिनेट क्रीपिंग ऑन नो लोड एंड ऑप्शन डी इंक्रीज डिफ्लेक्टिंग टॉर्क। एनर्जी मीटर में जो रोटेटिंग डिस्क होता है उसके डायामीटर पे हम दो होल्स को ड्रिल करते हैं। इस तरह से कुछ कंस्ट्रक्शन होता है एनर्जी मीटर का एंड दिस इज द रोटेटिंग डिस्क। तो इस रोटेटिंग डिस्क में इसके डायामीटर पे हम दो होल्स को ड्रिल करते हैं
ये हम किस वजह से करते हैं? तो यहाँ पर ऑप्शन सी करेक्ट आंसर है, ये किया जाता है टू एलिमिनेट क्रीपिंग ऑन नो लोड। क्रीपिंग के रिगार्डिंग आगे एक क्वेश्चन और आएगा, वहां पर हम डिटेल में डिस्कस करेंगे कि व्हाट इज दिस क्रीपिंग। नेक्स्ट इज क्वेश्चन नंबर 79, व्हाट इज द ऑर्डर ऑफ मिनिमम डिस्प्लेसमेंट दैट कैन बी मेजर्ड विद कैपेसिटिव ट्रांसड्यूसर्स। कैपेसिटिव ट्रांसड्यूसर्स मिनिमम कितना डिस्प्लेसमेंट मेजर कर सकते हैं? कैपेसिटिव ट्रांसड्यूसर्स को हम यूज करते हैं लीनियर और एंगुलर डिस्प्लेसमेंट मेजर करने के लिए। ये ट्रांसड्यूसर्स बहुत ही सेंसिटिव होते हैं और बहुत ही स्मॉल डिस्प्लेसमेंट्स को भी ये मेजर कर सकते हैं। इन ट्रांसड्यूसर से हम मिनिमम 0.1 × 10⁻⁶ mm तक के डिस्टेंस को भी मेजर कर सकते हैं। दिस इज अ वेरी स्मॉल डिस्प्लेसमेंट, इसे आप 0.1 नैनोमीटर भी लिख सकते हैं। तो इतना ऑर्डर तक के डिस्प्लेसमेंट्स को, 0.1 नैनोमीटर तक के डिस्प्लेसमेंट्स को जो कैपेसिटिव ट्रांसड्यूसर्स इजीली मेजर कर सकते हैं। बट यहाँ पर ऑप्शन में कहीं भी ऐसा कोई भी वैल्यू गिवन नहीं है, तो हम यहाँ पर 1 माइक्रोमीटर को लेके चलेंगे। ऑप्शन डी को हम यहाँ मार्क करेंगे, क्योंकि 1 mm 1 सेंटीमीटर और 1 × 10⁻¹² मीटर, -12 मीटर तो बहुत ही कम हो जाएगा, यहाँ तक तो ये मेजर कर ही नहीं सकता है। तो मिनिमम हम 1 माइक्रोमीटर के साथ जाएंगे, ऑप्शन डी को मार्क करेंगे। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर 80, फेजर डायग्राम ऑफ लोड वोल्टेज वी, करंट इन प्रेशर कॉयल आई पी एंड करंट इन करंट कॉयल आई सी इज शोन इन फिगर व्हेन एन इलेक्ट्रोडायनोमोमीटर वॉटमीटर is used to measure power. The reading of wattmeter will be proportional to which of the following? ये question related है with the error produced in wattmeter due to this inductance of potential coil. जैसा कि हम जानते हैं कि wattmeter का जो potential coil है वो highly resistive होना चाहिए, लेकिन अगर ये coil highly resistive नहीं है और इसमें कुछ inductance present है, suppose this is LP, इस इंडक्टेंस के होने की वजह से वॉटमीटर की रीडिंग में एरर शो होता है। डिफ्लेक्टिंग टॉर्क प्रोड्यूस्ड इन ईडी टाइप वॉटमीटर इट इज इक्वल टू करंट थ्रू पोटेंशियल कॉइल मल्टीप्लाइड बाय करंट थ्रू द करंट कॉइल इनटू कॉस ऑफ एंगल बिटवीन दिस पोटेंशियल कॉइल करंट एंड करंट कॉइल करंट, यानी कि दिस एंगल इज साई, तो कॉस साई इनटू डीएम बाय डी थीटा। This is the expression of deflecting torque produced in an ED type wattmeter. ठीक है, तो जो current है IP, it is V divided by impedance of this potential coil ZP, यानी कि RS plus J omega LP, omega LP यानी कि XL। और ये जो current है IP, ये इस voltage से lag कर रहा है by an angle beta, तो जो impedance triangle बनेगा, it will be like this, तो यहाँ से cos beta is equal to RS upon ZP. तो ZP यहाँ से होगा RS upon cos of beta. Now, अगर आप इस current IP को put करेंगे यहाँ deflecting torque के equation में, तो this will be IC into V upon ZP into cos of psi into DM by D theta. ZP की वैल्यू हमने यहाँ से फाइंड आउट करी है RS अपॉन कॉस ऑफ बीटा, और जब हम इसे यहाँ पर पुट करेंगे तो हमें मिलेगा IC इंटू वी कॉस बीटा अपॉन RS इंटू कॉस साई इंटू DM बाय डी थीटा। तो यहाँ पर आप देखिए कि दिस डिफ्लेक्टिंग टॉर्क TD इज प्रोपोर्शनल टू कॉस बीटा इंटू कॉस साई। ऑप्शन सी में गिवन है that the reading of the wattmeter will be proportional to cos beta into cos psi. So, option C is the correct answer here. Next hai question number 81. Creeping in single phase induction type energy meter may be due to which of the following? Abhi humne thodi der pehle creeping se related ek question discuss kiya tha. To maine bola tha ki hum iske bare mein detail mein discuss karenge. To yahan par hum dekhte hain ki creeping actually hai kya. Suppose ये रोटेटिंग डिस्क है और दिस इज द स्पिंडल, इस स्पिंडल पे ही इस रोटेटिंग डिस्क को एडजस्ट किया जाता है। इन दोनों के बीच में कुछ ना कुछ फोर्स ऑफ फ्रिक्शन रहता है, तो इन केस ऑफ लाइट लोड अगर ये फोर्स ऑफ फ्रिक्शन ज्यादा होगा एज कम्पेयर टू द टॉर्क प्रोड्यूस्ड बाय द लोड, तो ये डिस्क रोटेट नहीं कर पाएगा, और अगर ये डिस्क रोटेट नहीं करेगा तो मीटर में कोई रीडिंग शो नहीं होगी।
जबकि लोड कनेक्टेड है, लेकिन वो लोड इतना लाइट है कि उसकी वजह से प्रोड्यूस होने वाला टॉर्क इसके फोर्स ऑफ फ्रिक्शन को ओवरकम नहीं कर पा रहा। इस सिचुएशन को अवॉइड करने के लिए और ज्यादा एक्यूरेट रीडिंग लेने के लिए एक शेडिंग लूप लगाया जाता है जो कि स्मॉल टॉर्क प्रोड्यूस कर सके जस्ट टू ओवरकम दिस फोर्स ऑफ फ्रिक्शन। वो सिर्फ उतना टॉर्क प्रोड्यूस करे जो कि उस फोर्स ऑफ फ्रिक्शन को ओवरकम कर जाए और लाइट लोड की कंडीशन में भी ये डिस्क रोटेट कर जाए। लेकिन क्या होता है कि अगर इस शेडिंग लूप का पोजीशन ठीक से एडजस्ट नहीं किया गया या फिर इसे पोटेंशियल कॉइल के बहुत ज्यादा पास रख दिया, तो अगर कोई लोड कनेक्टेड नहीं भी है तो भी ये डिस्क रोटेट करता रहेगा, क्योंकि एक फोर्स जो है इस पे हमेशा लगता रहेगा, एक टॉर्क अप्लाई होते रहेगा और ये नो लोड पे भी डिस्क धीरे धीरे ये रोटेट करता रहेगा और मीटर में रीडिंग शो होता रहेगा, जिसे कहते हैं क्रीपिंग। तो इसका मतलब कि फ्रिक्शन को कंपनसेट करने के लिए जो शेडिंग लूप हमने यूज किया है, अगर वो कंपनसेशन ओवर हो जाए तो एक एरर प्रोड्यूस होगा क्रीपिंग की वजह से। तो यहाँ पर यही पूछा गया है कि क्रीपिंग इन अ सिंगल फेज इंडक्शन टाइप एनर्जी मीटर किस वजह से आता है, तो इट कम्स ड्यू टू द ओवर कंपनसेशन ऑफ फ्रिक्शन और लाइट लोड। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 82। द एरर्स इन करंट ट्रांसफॉर्मर कैन बी रिड्यूस्ड बाय डिजाइनिंग देम विद व्हिच ऑफ द फॉलोइंग। करंट ट्रांसफार्मर में दो तरह के एरर्स आते हैं, वन इज रेशो एरर और दूसरा है फेज एंगल एरर। और ये दोनों एरर्स आते हैं एक्साइटिंग करंट के मैग्नेटाइजिंग कंपोनेंट की वजह से और लॉस कंपोनेंट की वजह से। यानी कि मेनली एक्साइटिंग करंट की वजह से करंट ट्रांसफार्मर में रेशो एरर और फेज एंगल एरर देखने को मिलता है। रेशो एरर आने से ट्रांसफॉर्मेशन रेशो इट इज नॉट इक्वल टू द नॉमिनल रेशो। ओके, ट्रांसफॉर्मेशन रेशो आर और नॉमिनल रेशो के एन से रिप्रेजेंट करते हैं। रेशो एरर अगर आ जाए तो ये दोनों इक्वल नहीं होते। और फेज एंगल एरर होने की वजह से जो सेकेंडरी साइड का करंट है IS और प्राइमरी साइड का करंट IP, जिन्हें 180 डिग्री से डिस्प्लेस होना चाहिए, वो 180 डिग्री से डिस्प्लेस नहीं होते हैं। और कुछ एरर आता है विच इज एंगल थीटा। थीटा फेज डिस्प्लेसमेंट की वजह से ये दोनों एंगल्स 180 डिग्री से डिस्प्लेस ना हो करके 180 माइनस थीटा से डिस्प्लेस हो जाते हैं और इसे ही कहा जाता है फेज एंगल एरर। ये रेशो एरर और फेज एंगल एरर एक्साइटिंग करंट के मैग्नेटाइजिंग कंपोनेंट IM और लॉस कंपोनेंट IE की वजह से प्रोड्यूस होते हैं। तो क्वेश्चन में पूछा गया है कि इन एरर्स को रिड्यूस करने के लिए CT को किस तरह से डिजाइन करना चाहिए। तो ऑप्शन बी में आप देखिए कि CT शुड बी डिजाइन्ड विद हाई परमियबिलिटी कोर एंड लो लॉस कोर मटेरियल। सेकेंड इज बाय अवॉइडिंग एनी जॉइंट्स इन द कोर। ये प्रेफर करना चाहिए कि कोर में कम से कम जॉइंट्स बनाना पड़े। अगर कोर इस तरह का है 1, 2, 3, 4, ये चारों कॉर्नर्स पे जो है जॉइंट्स बनाने पड़ेंगे, जिसकी वजह से इसमें एयर गैप आएगा और एयर गैप होने की वजह से रिलक्टेंस जो है वो बढ़ जाएगा और एक्साइटिंग करंट भी बढ़ जाएगा। तो एरर रिड्यूस करने के लिए जो मेन हमारा मोटिव है वो है कि इस एक्साइटिंग करंट I0 की वैल्यू को रिड्यूस करना। इसलिए हमें चाहिए कि हम इसके रिलक्टेंस को रिड्यूस कर सकें, कोर का रिलक्टेंस हम रिड्यूस करवा सकें। तो उसके लिए जरूरी है कि कोर हाई परमियबिलिटी का हो तो I0 कम होगा। अगर कोर में कम से कम जॉइंट्स रहेंगे, जैसे कोर अगर इस तरह से टोरॉइडल टाइप बनाया जाएगा तो किसी एक जगह पे ही इसका जॉइंट मिलेगा और एयर गैप कम होने की वजह से रिलक्टेंस की वैल्यू रिड्यूस होगी और इसके साथ एक्साइटिंग करंट I0 की वैल्यू को भी रिड्यूस किया जा सकता है। और थर्ड पॉइंट है By keeping the flux density to a low value। तो ऑप्शन बी जो है that is the correct answer। Next है question number 83। A CRO screen has 10 divisions on the horizontal scale। If the voltage signal 5 sin 314t plus 45 degree is examined with a line base setting of 5 millisecond per division, then the number of cycles of signal displayed on the screen will be What? CRO के रिगार्डिंग क्वेश्चन में जो गिवन इन्फॉर्मेशन है कि हॉरिजॉन्टल स्केल पर टोटल 10 डिविजन्स हैं और एक वोल्टेज सिग्नल अप्लाई किया गया है और लाइन बेस सेटिंग ऑफ
5 मिलीसेकंड पर डिवीजन, यानी कि जो हॉरिजॉन्टल स्केल पर डिविजन्स किए गए हैं 10, वो हमारा टाइम एक्सिस है और उस पे एक डिवीजन इज इक्वल टू 5 मिलीसेकंड को रिप्रेजेंट कर रहा है, राइट? 1 डिवीजन इज इक्वल टू 5 मिलीसेकंड्स। तो यहाँ पर एंगुलर फ्रीक्वेंसी ओमेगा गिवन है 314 रेडियन पर सेकंड, यानी कि एफ इज इक्वल टू ओमेगा अपॉन 2 पाई। तो यहाँ से टाइम पीरियड विल बी 1/f 2π/ω, दैट मींस 2 × 3.14 डिवाइडेड बाय 314, क्योंकि ओमेगा की वैल्यू है 314। तो यहाँ से हमें जो टाइम पीरियड मिलेगा वेव फॉर्म का, दैट विल बी 20 मिली सेकेंड। कुछ इस तरह से बनेगा हमारा वेव फॉर्म, जो कि VT का वेवफॉर्म है, और जो टाइम पीरियड हमें मिला है दैट इज 20 मिलीसेकंड्स, यानी कि एक साइकिल को कंप्लीट होने में 20 मिलीसेकंड्स लगेंगे। तो अब यहाँ पर कुछ इन्फॉर्मेशन गिवन है कि CRO का जो हॉरिजॉन्टल स्केल है, यानी कि टाइम एक्सिस है, उसमें टोटल 10 डिविजन्स हैं और एक डिविजन जो है दैट रिप्रेजेंट्स 5 मिलीसेकंड्स। टोटल टाइम जो CRO की स्क्रीन पे हमें शो होगा दैट विल बी 5 × 10 50 मिलीसेकंड्स, राइट? टाइम एक्सिस पे वी कैन रिप्रेजेंट 50 मिलीसेकंड्स मैक्सिमम। और यहाँ पर जो वेवफॉर्म है उसका टाइम पीरियड मिला है 20 मिलीसेकंड्स, यानी कि एक साइकिल को कंप्लीट होने में लगता है 20 मिलीसेकंड्स, दो को कंप्लीट होने में लगेगा 40 मिलीसेकंड्स, और बचे 10 मिलीसेकंड्स उसमें हाफ ही वेवफॉर्म जो है वो डिस्प्ले हो पाएगी। दैट मीन्स कि नंबर ऑफ साइकिल्स जो हमें मिलेंगे दैट विल बी 50 मिलीसेकंड्स, जो कि टोटल टाइम है जो CRO की स्क्रीन पे डिस्प्ले हो सकता है, डिवाइडेड बाय टाइम पीरियड ऑफ दिस वेवफॉर्म दैट इज 20 मिलीसेकंड। तो जो नंबर ऑफ साइकिल्स डिस्प्ले होंगे दैट विल बी 2.5 साइकिल्स ही स्क्रीन पर डिस्प्ले हो पाएंगे। ऑप्शन सी हियर इज द करेक्ट आंसर। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 84। कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट, अ लीनियर वेरिएबल डिफरेंशियल ट्रांसफॉर्मर LVDT हैज नंबर 1 प्राइमरी वाइंडिंग, नंबर 2 एग्जैक्टली सिमिलर सेकेंडरी वाइंडिंग्स, एंड नंबर 3 अ टोरॉइडल मैग्नेटिक कोर। आउट ऑफ दीज स्टेटमेंट्स विच इज और आर करेक्ट? LVDT से रिलेटेड 3 स्टेटमेंट्स यहाँ पर गिवन है और हमें बताना है कि इन तीनों में से कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है। LVDT एक इंडक्टिव ट्रांसड्यूसर है विच इज यूज टू कन्वर्ट लीनियर मोशन इंटू इलेक्ट्रिकल सिग्नल। जैसा कि आप जानते हैं, ट्रांसड्यूसर्स जो हैं वो नॉन इलेक्ट्रिकल क्वांटिटीज को, या कि फिजिकल क्वांटिटीज को, जैसे कि फोर्स, डिस्प्लेसमेंट, प्रेशर, टेम्परेचर एटसेट्रा, इस तरह के सारे फिजिकल क्वांटिटीज को ये इलेक्ट्रिकल सिग्नल में कन्वर्ट करते हैं। एंड LVDT एक इंडक्टिव टाइप का ट्रांसड्यूसर है जिसे कि यूज किया जाता है मोशन को या फिर डिस्प्लेसमेंट को इलेक्ट्रिकल सिग्नल में कन्वर्ट करने के लिए। तो यहाँ पर LVDT के कंस्ट्रक्शन के रिलेटेड हमसे पूछा गया है, तो चलिए देखते हैं LVDT का कैसा है कंस्ट्रक्शन। दिस इज द कंस्ट्रक्शन ऑफ LVDT और इसमें एक प्राइमरी वाइंडिंग होती है और इसके दोनों साइड्स पे सेकेंडरी वाइंडिंग को प्लेस किया जाता है विच आर कम्प्लीटली आइडेंटिकल। ये S1 और S2 प्राइमरी के दोनों साइड्स पर सेकेंडरी वाइंडिंग्स हैं जिनमें इक्वल नंबर ऑफ टर्न्स हैं और ये दोनों वाइंडिंग्स कम्प्लीटली आइडेंटिकल हैं। प्राइमरी पे AC सप्लाई दिया जाता है और उसका फ्रीक्वेंसी 50 हर्ट्ज से लेकर 20 किलो हर्ट्ज की रेंज में हो सकता है और ये सॉफ्ट आयरन कोर है विच इज मूवेबल। और यहाँ से जब इस पे फोर्स अप्लाई किया जाएगा तो डिस्प्लेसमेंट होगा एंड दिस डिस्प्लेसमेंट इज कन्वर्टेड इनटू इलेक्ट्रिकल सिग्नल। तो यहाँ पर आप स्टेटमेंट 1 को देखिए, LVDT हैज 1 प्राइमरी वाइंडिंग, दिस इज करेक्ट। स्टेटमेंट 2 में लिखा है कि इट हैज 2 एग्जैक्टली सिमिलर सेकेंडरी वाइंडिंग्स, दिस इज ऑल्सो करेक्ट। इसके दोनों सेकेंडरीज बिल्कुल सिमिलर होते हैं विद इक्वल नंबर ऑफ टर्न्स। और स्टेटमेंट 3 में गिवन है कि इट हैज अ टोरॉइडल मैग्नेटिक कोर विच इज रॉन्ग। स्टेटमेंट 1 और स्टेटमेंट 2 ही सिर्फ करेक्ट है, स्टेटमेंट 3 करेक्ट नहीं है। तो ऑप्शन बी में आप देखिए 1 और 2 आर करेक्ट, देयरफॉर ऑप्शन बी इज द करेक्ट आंसर। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर 85। मैच लिस्ट 1 में गिवन है ट्रांसड्यूसर विद लिस्ट 2 में गिवन है
input-output variable and select the correct answer using the codes given below. List 1 or list 2 ko correctly match karna hai. First is electrodynamic generator. It converts motion into voltage. To P ko match karenge 3 se. Venturi meter ek mechanical transducer hai jisko flow rate ko measure karne ke liye use karte hain and it converts flow rate into pressure. To Q matches with 4. Pirani gauge ko low pressure measurement ke liye use kiya jata hai. It converts gas pressure to resistance change. To R matches with 1. And last is spring balance. Spring balance force ko displacement mein convert karta hai. To S matches with 2. So C here is the correct answer. Iske saath aap kuch points note kar lijiye. Venturi meter flow measurement ke liye use kiya jata hai. Aur iske alawa rotameter, pitot tube, elbows, vanes aur vivils. Ye bhi kuch mechanical transducers hain jinhein flow measurement ke liye use kiya jata hai. Next, dekhiye question number 86. Which of the following options is an active transducer? Inme se kaun sa transducer active transducer ki category mein place kiya ja sakta hai? Active transducers wo wale transducers hote hain jisme kisi external source ko connect karne ki zarurat nahi hoti hai. Inko self generating type source bhi keh sakte hain. To yahan par options mein given hai photo MSF cell, photovoltaic cell, silsen yani ki synchro. Synchro ko hi silsen bhi kaha jata hai. Isko autosyn bhi keh sakte hain aur microsyn bhi kaha jata hai. To ye sare naam synchro ke hi hain and option D mein given hai photo emissive cell, photovoltaic cell aur silsen tino. Ye tino hi active transducers hain. So option D here is the correct answer. Iske alawa piezoelectric transducer, thermocouple, thermopile aur techo generator bhi active transducers hote hain. Next dekhiye question number 87. Which of the following does power factor meter indicate? Power factor meter inme se kise indicate karta hai? Options hain continuous power, power difference between the phases, current leading or lagging the voltage aur option D hai reactive and useful power. To jo power factor meter hai, it is based on the principle of electrodynamometer. Isme do fixed coils hote hain jinhe field coils bhi kehte hain aur do hi moving coils hote hain jinhe crossed coils kehte hain kyunki inhe is tarah se cross position mein rakha jata hai aur in dono ko ek dusre ke perpendicular rakha jata hai aur jo deflecting torque hai it is directly proportional to power factor angle yani ki angle between voltage and current. To yahan par aap dekhiye question mein pucha hai ki power factor meter kisko indicate karta hai. So यहाँ पर जो correct answer है, that is option C. Next देखिए question number 88. What is done to reduce the effect of fringing in a capacitive transducer? Capacitive transducer में एक effect देखने को मिलता है, जिसे fringing कहते हैं, या फिर इसे edge effect भी कहते हैं. Capacitive transducers में stray capacitance की वजह से ये fringing effect या edge effect देखने को मिलता है, और ये इसका एक disadvantage है. तो इसको रिड्यूस करने के लिए फ्रिंजिंग इफेक्ट को रिड्यूस करने के लिए कैपेसिटिव ट्रांसड्यूसर में गार्ड रिंग इज प्रोवाइडेड एंड इट इज केप्ट एट द सेम पोटेंशियल एज दैट ऑफ मूविंग प्लेट. कैपेसिटिव ट्रांसड्यूसर्स का वर्किंग प्रिंसिपल होता है चेंज इन कैपेसिटेंस. अगर हम बात करें पैरेलल प्लेट कैपेसिटर की तो यहां पर दो पैरेलल प्लेट्स होंगे जिनमें से एक प्लेट को फिक्स रखा जाएगा और दूसरा मूविंग प्लेट होगा. तो जो कैपेसिटेंस है इट इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू द परमिटिविटी एंड ओवरलैपिंग एरिया एंड इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू द डिस्टेंस बिटवीन दीज टू प्लेट्स. और इसमें फ्रिंजिंग इफेक्ट को या एज इफेक्ट को रोकने के लिए गार्ड रिंग्स को यूज किया जाता है और इन गार्ड रिंग्स को सेम पोटेंशियल पे रखा जाता है जो कि मूविंग प्लेट का पोटेंशियल है. सो ऑप्शन डी हियर इज द करेक्ट आंसर. नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 90. Orifice plates have which of the following? Orifice plates flow measurement ke liye use hote hain. Jis tarah se venturi meter, pitot tube hain, usi tarike se ek orifice plate bhi hai jisko flow measurement ke liye hum use karte hain. Aur ye jo methods hain flow measurement ke liye inhe hum inferential methods kehte hain. Isme kya hai ki flow ko directly measure nahi kiya jata balki
अगर सपोज ये कोई लिक्विड है, अगर सपोज ये कोई लिक्विड है तो इसके फ्लो को मेजर करने के लिए हम इस तरह का कोई मीटर, जैसे कि कोई वेंचुरी मीटर या फिर ये ओरिफिस प्लेट को हम इस लिक्विड में रख देंगे। इसकी वजह से अब जब हमने इस मीटर को इस लिक्विड में रख दिया तो यहाँ से जो फ्लो होने वाला लिक्विड है इसका प्रेशर चेंज होगा। जब ये लिक्विड इस ओरिफिस प्लेट के इस आउटलेट से बाहर निकलेगा तो इन दोनों में एक प्रेशर डिफरेंस आकर होगा और साथ ही एक हेड में भी डिफरेंस क्रिएट होगा। यहाँ पर कुछ इतना हाइट है, तो इस केस में फ्लो मेजरमेंट के लिए पहले हम यहां से दोबारा करेंगे। ओरिफिस प्लेट्स भी हम फ्लो को मेजर करने के लिए ही यूज करते हैं, जिस तरह से पिछले क्वेश्चन में हमने देखा कि फ्लो मेजरमेंट के लिए हम वेंचुरी मीटर पिटेट ट्यूब को यूज करते हैं, ओरिफिस प्लेट भी सिमिलर है उसी तरह से। इस तरह के फ्लो मेजरमेंट मेथड्स को इन्फरेंशियल मेथड्स कहते हैं। मीनिंग टू से कि इस मेथड में फ्लो को मेजर करने के लिए हम कोई डायरेक्ट मेथड अप्लाई नहीं करते हैं, लेकिन यहाँ पर अगर सपोज दिस इज सम फ्लोइंग क्वांटिटी, कोई लिक्विड है या सपोज ये कोई लिक्विड है, तो हम क्या करेंगे कि इस फ्लोइंग लिक्विड में एक मीटर, जैसे कि वेंचुरी मीटर या ओरिफिस प्लेट को हम या अगर सपोज दिस इज सम लिक्विड सपोज ये कोई फ्लोइंग लिक्विड है तो हम इसके फ्लो को मेजर करने के लिए एक मीटर, जैसे कि वेंचुरी मीटर या ओरिफिस प्लेट या पिटेट ट्यूब को यहाँ पर रखेंगे, जिसकी वजह से फ्लोइंग लिक्विड के प्रेशर में कुछ डिफरेंस आएगा और इसके हेड में भी डिफरेंस आएगा। इस चेंज इन प्रेशर या चेंज इन हेड की हेल्प से हम इसके फ्लो को मेजर करते हैं। इन ऑप्शंस में ओरिफिस प्लेट के रिलेटेड कुछ डेटा गिवन है। एक है कोएफिशिएंट ऑफ डिस्चार्ज के बारे में और सेकंड है लॉस ऑफ हेड के बारे में। ओरिफिस प्लेट के लिए जनरली कोएफिशिएंट ऑफ डिस्चार्ज है विच इज रिप्रेजेंटेड बाय सी, दिस इज 0.6। वैसे तो कोएफिशिएंट ऑफ डिस्चार्ज रिनॉल्ड्स नंबर पे डिपेंड करता है, लेकिन फॉर रिनॉल्ड्स नंबर अबव 10^4 कोएफिशिएंट ऑफ डिस्चार्ज इज टेकन इक्वल टू 0.6। इसको हम स्टैंडर्ड लेके चलते हैं रिनॉल्ड्स नंबर 10^4 से ज्यादा के लिए। और लॉस ऑफ हेड होता है फॉर ओरिफिस प्लेट, इट इज 60-70%। तो ऑप्शन ए यहाँ पर करेक्ट आंसर है कि ओरिफिस प्लेट्स के लिए कोएफिशिएंट ऑफ डिस्चार्ज इज टिपिकली अबाउट 0.6 एंड लॉस ऑफ हेड इज अबाउट 60-70%। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर 90। थर्मोकपल्स आर ऑप्शन ए एक्टिव ट्रांसड्यूसर्स ओनली, ऑप्शन बी पैसिव ट्रांसड्यूसर्स ओनली, ऑप्शन सी बोथ एक्टिव एंड पैसिव ट्रांसड्यूसर्स एंड ऑप्शन डी आउटपुट ट्रांसड्यूसर्स। पहले भी हमने पिछले क्वेश्चन में देखा एक्टिव ट्रांसड्यूसर्स के बारे में, जब मैंने आपको बताया तो हमने डिस्कस किया था कि थर्मोकपल्स भी एक्टिव ट्रांसड्यूसर्स होते हैं। ऑप्शन ए यहाँ पर करेक्ट आंसर है, थर्मोकपल्स आर एक्टिव ट्रांसड्यूसर्स ओनली, यानी कि थर्मोकपल्स के लिए किसी भी एक्सटर्नल सोर्स को कनेक्ट करने की जरूरत नहीं होती है एंड दे आर सेल्फ जनरेटिंग टाइप सोर्सेस। आपको क्वेश्चन में इसका वर्किंग प्रिंसिपल भी पूछा जा सकता है, तो थर्मोकपल्स जो हैं दे आर बेस्ड ऑन सी बैक इफेक्ट। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 91। व्हाट इज द फेज डिफरेंस इन डिग्रीज बिटवीन द सिग्नल्स विच इज इंडिकेटेड बाय लिसाजस पैटर्न गिवन बिलो। सीआरओ से रिलेटेड क्वेश्चन है लिसाजस पैटर्न पे,
तो यहाँ पर हम सारे ही फेज शिफ्ट के केसेस को डिस्कस कर लेते हैं. फर्स्ट है फेज शिफ्ट 0 डिग्री है या तो 360 डिग्री है. इन दोनों केसेस में शेप ऑफ लिसार्जस पैटर्न विल बी लाइक दिस. सेकेंड केस है इफ फाई इज बिटवीन 0 एंड 90 और 270 एंड 360, यानी कि फर्स्ट क्वाड्रेंट या फिर फोर्थ क्वाड्रेंट में अगर लाई करता है फेज शिफ्ट तो लिसार्जस पैटर्न हमें कुछ इस तरह का मिलेगा, इलिप्टिकल होगा ये. थर्ड केस देखिए व्हेन फाई इज इक्वल टू 90 डिग्री और 270 डिग्री, तो यहाँ पर एक सर्कुलर पैटर्न मिलेगा. फोर्थ इज अगर फाई 90 से 180 के बीच में लाई कर रहा है या फिर 180 से 270 के बीच में लाई कर रहा है, यानी कि सेकेंड या थर्ड क्वाड्रेंट में, तो हमारा पैटर्न इलिप्टिकल होगा इस तरह से. ऑलराइट, ये चार केसेस हमने डिस्कस कर लिए. और लास्ट है कि व्हेन फाई इज इक्वल टू 180 डिग्री, तो उस केस में हमें इस तरह का पैटर्न मिलेगा जैसा यहाँ पर आपको क्वेश्चन की फिगर में गिवन है. तो ऑप्शन डी हियर इज द करेक्ट आंसर. नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर 92. व्हाट इज द एंगल बिटवीन द प्लेन्स ऑफ टू मूविंग कॉइल्स ऑफ अ डायनामोमीटर टाइप थ्री फेज पावर फैक्टर मीटर. एक थ्री फेज पावर फैक्टर मीटर में दो मूविंग कॉइल्स के बीच में कितना डिग्री एंगल होता है. पावर फैक्टर मीटर में जो मूविंग कॉइल्स हैं, जिन्हें हम क्रॉस्ड कॉइल्स भी कहते हैं, ये दोनों परपेंडिकुलरली प्लेस किए जाते हैं, यानी कि इन दोनों के बीच में जो एंगल होता है इट इज 90 डिग्री. ऑप्शन सी हियर इज द करेक्ट आंसर. नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर 93. डिटरमिन द डिफ्लेक्शन फैक्टर इन वोल्ट पर मीटर of a CRO when the deflection sensitivity of the CRO is 4 meter per volt. Deflection factor की वैल्यू बतानी है यहाँ पर. Deflection factor को G से represent करते हैं and this is equal to 1 upon S और S है deflection sensitivity. Deflection factor is reciprocal of deflection sensitivity. तो यहाँ deflection sensitivity की वैल्यू given है 4 meter per volt. तो G will be equal to 1/4, that means 0.25 volt per meter. तो option B यहाँ पर correct answer है. Next देखिए question number 94. Calculate the value of unknown capacitance Cx in microfarad for the circuit given below when no current flows through the detector D. एक ब्रिज सर्किट गिवन है यहाँ पर और कहा गया है कि अननोन कैपेसिटेंस Cx की वैल्यू को फाइंड आउट कीजिए जब इस डिटेक्टर डी में से कोई करंट फ्लो नहीं कर रहा है. दैट मीन्स करंट फ्लोइंग थ्रू दिस डिटेक्टर इज जीरो. तो ये कंडीशन है बैलेंस ब्रिज की. बैलेंस ब्रिज के केस में ऑपोजिट आर्म्स के इम्पीडेंस का जो प्रोडक्ट है वो इक्वल होता है. तो यहाँ जब हम इनको इक्वेट करके सी एक्स की वैल्यू निकालेंगे तो ये हमें मिलेगी 30 माइक्रो फैरेड. करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए. नेक्स्ट चलिए क्वेश्चन नंबर 95 पे. Which of the following is the cause of speed error in induction type energy meter? Induction type energy meter में speed में जो error आता है वो किस वजह से आता है? As you know कि induction type energy meter में जो rotating disc का speed होता है it is inversely proportional to the distance between breaking magnet poles and the spindle. तो अगर इन ब्रेक मैग्नेट्स को करेक्टली प्लेस नहीं किया जाएगा तो एनर्जी मीटर के रीडिंग में, यानी कि रोटेटिंग डिस्क की स्पीड में, कुछ ना कुछ एरर मिलेगा. ये एरर प्रोड्यूस होता है ड्यू टू इनकरेक्ट पोजीशन ऑफ ब्रेक मैग्नेट्स. तो ऑप्शन ए को यहाँ पर मार्क करेंगे, इट इज द करेक्ट आंसर. नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 96. डैम्पिंग टॉर्क इन मूविंग कॉइल इंस्ट्रूमेंट इज कॉज्ड बाय विच ऑफ द फॉलोइंग. मूविंग कॉइल इंस्ट्रूमेंट या पीएमएमसी इंस्ट्रूमेंट, परमानेंट मैग्नेट मूविंग कॉइल इंस्ट्रूमेंट्स में डैम्पिंग टॉर्क किस तरह से प्रोवाइड किया जाता है? तो यहाँ पर ऑप्शन ए एडी करंट इज द करेक्ट आंसर. एडी करंट डैम्पिंग यूज होता है इन मूविंग कॉइल इंस्ट्रूमेंट्स. इसके अलावा एयर फ्रिक्शन मेथड को हम यूज करते हैं इलेक्ट्रो डायनोमोमीटर टाइप इंस्ट्रूमेंट्स में. नेक्स्ट है फ्लूइड फ्रिक्शन मेथड. इस मेथड को हम इलेक्ट्रोस्टैटिक मीटर्स में यूज करते हैं और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक डैम्पिंग भी हम यूज करते हैं इन केस ऑफ गैल्वेनोमीटर. ऑलराइट, मूविंग कॉइल इंस्ट्रूमेंट्स में हम एडी करंट डैम्पिंग यूज करते हैं, इलेक्ट्रो डायनोमोमीटर टाइप इंस्ट्रूमेंट्स में एयर फ्रिक्शन डैम्पिंग यूज होता है, इलेक्ट्रोस्टैटिक मीटर्स में फ्लूइड फ्रिक्शन डैम्पिंग यूज होता है और गैल्वेनोमीटर में इलेक्ट्रोमैग्नेटिक डैम्पिंग को यूज किया जाता है. और डैम्पिंग टॉर्क हम क्यों प्रोवाइड करते हैं? टू डैम्प आउट द ऑसिलेशंस ऑफ द पॉइंटर. पॉइंटर में
अगर कुछ ऑसिलेशंस प्रोड्यूस होती हैं तो उन ऑसिलेशंस को रोकने के लिए या खत्म करने के लिए हमें डैम्पिंग टॉक की जरूरत होती है इन केस ऑफ एनी एनालॉग मेजरिंग डिवाइसेस. नेक्स्ट चलिए क्वेश्चन नंबर 97 पे. द डिफ्लेक्टिंग टॉक इन एनालॉग मेजरमेंट डिवाइस इज ऑप्शन ए प्रोपोर्शनल टू रेजिस्टेंस ऑफ कॉइल, ऑप्शन बी प्रोपोर्शनल टू करंट थ्रू द कॉइल, ऑप्शन सी इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू मैग्नेटिक फ्लक्स डेंसिटी बी, एंड ऑप्शन डी इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू करंट थ्रू द कॉइल. यहाँ पर करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी प्रोपोर्शनल टू करंट थ्रू द कॉइल. जो डिफ्लेक्टिंग टॉक है इट इज प्रोपोर्शनल टू द करंट फ्लोइंग थ्रू द कॉइल. नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 98. अ गैल्वेनोमीटर विद फुल स्केल करंट 10 मिली एम्पीयर हैज अ रेजिस्टेंस ऑफ 1000 ओम. द मल्टीप्लाइंग फैक्टर ऑफ अ 100 ओम शंट विद द गैल्वेनोमीटर इज व्हाट. गिवन है कि एक गैल्वेनोमीटर है जिसका फुल स्केल करंट रीडिंग है और इसका इंटरनल रेजिस्टेंस है 1000 ओम, और पूछा गया है कि अगर इस गैल्वेनोमीटर के साथ शंट में हम एक 100 ओम का रेजिस्टेंस कनेक्ट करते हैं तो इसका मल्टीप्लाइंग फैक्टर आप बताइए. इस गैल्वेनोमीटर को हम करंट को मेजर करने के लिए यूज कर रहे हैं, यानी कि एज एन एमीटर हम इसे यूज कर रहे हैं, और इसके साथ हम शंट में कनेक्ट कर रहे हैं 100 ओम के रेजिस्टेंस को. ये क्वेश्चन रिलेटेड है विद द एनहांसमेंट ऑफ एमीटर्स. तो एमीटर की रीडिंग को एनहांस करने के लिए हम उसके साथ एक स्मॉल रेजिस्टेंस शंट में कनेक्ट करते हैं, तो वो शंट रेजिस्टेंस की वैल्यू होती है RSH इज इक्वल टू मीटर रेजिस्टेंस RM डिवाइडेड बाय M-1. M है मल्टीप्लाइंग फैक्टर. अब इस क्वेश्चन में RSH गिवन है 100, RM गिवन है 1000, तो यहाँ से हम इजीली M की वैल्यू को फाइंड आउट कर सकते हैं. M-1 इज इक्वल टू 10, दैट मीन्स M इज 11. तो ऑप्शन सी यहाँ पर करेक्ट आंसर है. नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 99. इंस्ट्रूमेंट यूज टू डिटर्मिन द RMS वैल्यू ऑफ AC वोल्टेज ऑफ हाई मैग्नीट्यूड 11 kV ऑफ एनी वेव शेप इज विच इंस्ट्रूमेंट. हाई मैग्नीट्यूड AC वोल्टेजेस के RMS वैल्यू को मेजर करने के लिए आप इनमें से कौन सा इंस्ट्रूमेंट यूज कर सकते हैं. हाई मैग्नीट्यूड AC वोल्टेजेस को मेजर करने के लिए वी यूज इलेक्ट्रोस्टैटिक मीटर्स. ऑप्शन बी यहाँ पर करेक्ट आंसर है. इलेक्ट्रोस्टैटिक मीटर्स को यूज करके हम 11 kV तक के वोल्टेजेस के RMS वैल्यू को मेजर कर सकते हैं. नाउ नेक्स्ट इज क्वेश्चन नंबर 100, और ये इस लेक्चर का आखिरी क्वेश्चन है. विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट एसेंशियल फॉर वर्किंग ऑफ इंडिकेटिंग इंस्ट्रूमेंट. इंडिकेटिंग इंस्ट्रूमेंट के वर्किंग के लिए इनमें से कौन सा टॉर्क एसेंशियल नहीं है. ऑप्शंस हैं कंट्रोलिंग टॉर्क, डिफ्लेक्टिंग टॉर्क, डैम्पिंग टॉर्क एंड ब्रेकिंग टॉर्क. तो इंडिकेटिंग इंस्ट्रूमेंट में हमें तीन ही तरह के टॉर्क चाहिए होते हैं. वन इज डिफ्लेक्टिंग टॉर्क, सेकेंड इज डैम्पिंग टॉर्क एंड थर्ड इज कंट्रोलिंग टॉर्क. लेकिन ब्रेकिंग टॉर्क की कोई भी रिक्वायरमेंट नहीं होती है इन केस ऑफ इंडिकेटिंग इंस्ट्रूमेंट्स. तो ऑप्शन डी यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा. ये जो ब्रेकिंग टॉर्क है इसका रिक्वायरमेंट हमें होता है इन केस ऑफ इंडक्शन टाइप एनर्जी मीटर्स. ऑलराइट फ्रेंड्स, मेजरमेंट्स एंड मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट सब्जेक्ट में हम इतने ही क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे. इन क्वेश्चंस को सॉल्व करने से आपके काफी सारे डाउट्स और काफी सारे कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो जाएंगे और इससे आपकी प्रिपरेशन में काफी हेल्प होगी. थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग एंड ऑल द बेस्ट.